इस वीडियो में आप देखिए जिराफ जो है कैसे भोजन करता है। देखिए सीढ़ी लगाया, सीढ़ी लगाने के बाद जो है इस बोरा में उसका चारा है। अब चारा में घास है कि क्या है, ये देखिए ये चरवाहा कह सकते हैं। ये इधर भी है, इधर भी 3-3 जिराफ है, 3-4 जिराफ। देखिए वो आदमी चढ़ गया उसके ऊपर, अब उसमें जो घास डाल देगा, सब धीरे धीरे पहुंच गया है। अब देखिए अब इन पे भी सीढ़ी लगेगा और ये सीढ़ी से जो है इन पे भी घास दिया जाएगा। इसी तरीके से जो है जिराफ अपना भोजन ग्रहण करता है।